YouTube tutorial regarding classical genetic approach from Naeem Bukhari YouTube channel. So today we are going to discuss classical genetic approach. What was classical genetic approach? What kind of contribution scientist has made? What kind of experiments scientists have done in past or in historical genetics? Classical genetics is also known as historical genetics or history of genetics. So we will discuss classical genetics, and we will discuss the loss of functional mutation in aspect or in context of classical genetic approach, and then we will discuss gain of functional mutation in context of classical genetic approach. So ye humne discuss karna hai ki gain of functional mutations or loss of functional mutations classical genetics mein kab study ki gayi thi aur kab inki inka jo foundation hai wo batayi gayi thi ya baseline batayi gayi thi. What are the basic experiment which actually created a roadmap for the loss of functional mutation and gain of functional mutations, and similarly for the gene therapy. To classical genetics mein kaun se aise experiments the jinhone gene therapy ke liye hame ek raah hamwar ki ya hame ek way ya layout provide kiya. So the classical genetic method relies on the fact that exogenous DNA inserted randomly in the genome can produce mutations if inserted if inserted fragment interrupts or gene its regulatory sequences. अब इसको पढ़ने से पहले थोड़ा सा पहले मैं पास्ट में क्लासिकल जेनेटिक्स के कुछ एक्सपेरिमेंट्स की बात करूं. तो पास्ट में सबसे पहले 1702 में कुछ साइंटिस्ट ने ये किया कि जो प्लांट्स थे, प्लांट की डिफरेंट स्पीशीज थी, उनको आपस में क्रॉस करवाया और उनके पास जो रिजल्ट थे दैट वर सरप्राइजिंग. सपोज अ साइंटिस्ट क्रॉस्ड अ टॉल प्लांट विद द शॉर्ट प्लांट, और फिर उसके बाद जो रिजल्ट थे दैट वर वेरी सरप्राइजिंग. मीन्स इफ वी कैन अज्यूम दैट if we will react tall plant with short plant, then there would be chances of production of intermediate kind of size plants. Jo next plant produce ho f1 generation mein wo intermediate size ke hone chahiye. Similarly Mendel extended this work, aur Mendel ne jaake 18th century mein jab isko extend kiya to Mendel ne kya kaha ki usne jo pea plant family thi, jo mutter ki plant family hai basically, unko liya aur usme se tall plant aur short plant ko liya aur unko aapas mein cross karwaya. तो मेंडल के पास क्या थे जो रिजल्ट्स आए, तो उसमें से कुछ इंटरमीडिएट प्लांट्स भी आए. दैट वाज ट्रू फॉर मेंडल एंड दैट वाज नॉट सरप्राइजिंग फॉर मेंडल इफ मेंडल इज गेटिंग इंटरमीडिएट साइज ऑफ प्लांट्स, बिकॉज इफ यू आर रिएक्टिंग टॉल प्लांट एंड शॉर्ट प्लांट देन यू कैन एक्सपेक्ट प्लांट्स ऑफ इंटरमीडिएट साइज. बट द सरप्राइजिंग थिंग फॉर मेंडल वॉज लाइक मेंडल के पास जो रिजल्ट्स आए उसमें इंटरमीडिएट प्लांट्स भी आ रहे थे, टॉल प्लांट्स भी आ रहे थे और शॉर्ट प्लांट्स भी आ रहे थे. सो मेंडल वाज एक्चुअली सरप्राइज फॉर हैविंग शॉर्ट प्लांट्स एंड टॉल प्लांट्स. कि व्हाट इज द रीजन व्हाई मेंडल इज गेटिंग शॉर्ट प्लांट्स एंड टॉल प्लांट्स इंस्टेड ऑफ गेटिंग ओनली इंटरमीडिएट साइज ऑफ प्लांट्स. So this was surprising for Mendel, and Mendel tried to find about the exact reason, and later Mendel found the reasons like there is a phenomenon of codominance, and then there is a phenomenon of incomplete dominance, and then there is phenomenon of complete dominance for the variation in these traits. कि जो उसके पास नेक्स्ट जनरेशन में जो वेरिएशन एग्जिस्ट कर रही है जिसमें उसको टॉल प्लांट और शॉर्ट प्लांट भी मिल रहे हैं, तो वो बेसिकली क्यों मिल रहे हैं? ड्यू टू इनकम्प्लीट डोमिनेंस फिनोमेना, कंप्लीट डोमिनेंस एंड को डोमिनेंस फिनोमेना. तो फिर उसने इस इन तमाम फिनोमेनास के बिहाफ पे लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉटमेंट्स और लॉ ऑफ इनहेरिटेंस दोनों लॉज प्रपोज किए, विच आर एक्चुअली फॉलोड इन मॉडर्न जीनेटिक्स एज वेल. तो क्लासिकल जीनेटिक अप्रोच में मेंडल ने और दूसरे साइंटिस्ट ने इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म किए. अब हम बात करते हैं कि जो क्लासिकल जेनेटिक अप्रोच है, हाउ वी कैन डिस्कस क्लासिकल जेनेटिक अप्रोच इन टर्म्स ऑफ लॉस ऑफ फंक्शनल म्यूटेशन एंड गेन ऑफ फंक्शनल म्यूटेशन. तो लॉस ऑफ फंक्शनल म्यूटेशंस और गेन ऑफ फंक्शनल म्यूटेशंस जब डिस्कस करते हैं, तो पहले हम गेन ऑफ फंक्शनल म्यूटेशंस की बात करते हैं. तो यहाँ पे ये बात जैसे हुई है, ये स्टेटमेंट में एक्सप्लेन किया हुआ है, इसमें यह है कि अगर आप एक जीनोम है, जीनोम से मुराद ये है कि आपके पास एक सेल है और उसके अंदर कंप्लीट जीनोम मौजूद है, आप उस सेल में कोई एक एक्सटर्नल या कोई एक जीन इंसर्ट करते हैं उस जीनोम के अंदर, तो इट्स मीन दैट जीन इज़ ब्रिंगिंग सम चेंजेस बिकॉज द एक्सटर्नल इंट्रोड्यूस जीन और इंसर्टेड जीन विल प्रोड्यूस सम
प्रोटीन्स, तो वो कोई और प्रोटीन्स प्रोड्यूस करेगा, और जो ऑलरेडी आपके पास जो जीनोम है उसमें एक न्यू प्रोटीन प्रोड्यूस होगी, तो इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे फ़ायदा ये होगा कि आप जीन्स के फंक्शंस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि दिस जीन इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोडक्शन ऑफ स्पेसिफिक टाइप ऑफ प्रोटीन, क्योंकि नॉर्मल सेल में तो बहुत सारी प्रोटीन्स प्रोड्यूस हो रही हैं, जब आप उसमें कुछ जीन इंसर्ट कर देंगे तो यू विल बी हैविंग सम न्यू प्रोटीन्स। सो आप जब किसी न्यू प्रोटीन्स कोई प्रोड्यूस हो रही है तो यू कैन ट्रैक दैट दिस जीन वाज एक्चुअली द इंसर्टेड जीन वाज रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोडक्शन ऑफ अ न्यू काइंड ऑफ प्रोटीन। तो इस तरह से न्यू प्रोटीन्स की आइडेंटिफिकेशन भी की जाती है, और इस तरह से हम लोग क्या कहते हैं कि किसी जीन का जो फंक्शन है या गेन ऑफ फंक्शनल म्यूटेशंस, कि उस जीनोम के अंदर जब आपने जीन इंसर्ट किया तो उसने कोई म्यूटेशन लेके आया जिसकी वजह से नई प्रोटीन प्रोड्यूस होने लग पड़ी, तो दिस इज एक्चुअली अ एप्लीकेशन ऑफ गेन ऑफ फंक्शनल म्यूटेशन इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ क्लासिकल जेनेटिक अप्रोच। अब इसी तरह हम बात करते हैं, यहाँ पे इसको पढ़ लेते हैं थोड़ा, द इंसर्टेड डीएनए हुज सीक्वेंस इज नोन देन सर्व एज अ मॉलिक्यूलर टैग दैट एड्स द सब्सिक्वेंट आइडेंटिफिकेशन एंड क्लोनिंग ऑफ डिसरप्टेड जीन। वो ये है कि आपने जो जीन इंसर्ट किया तो वो टैग के तौर पे एक्ट करता है, टैग से मुराद ये कि वो एक स्पेसिफिक प्रोटीन बना रहा है, और इसी तरह फिर आप कोई और जीन इंसर्ट करते हैं वो स्पेसिफिक प्रोटीन बनाएगा। तो इस तरह से हम जीन्स के टैग्स बना सकते हैं कि ये जीन रिस्पॉन्सिबल है इस प्रोटीन के लिए, इस प्रोटीन वी कैन टैग दोज जीन्स फॉर प्रोडक्शन ऑफ स्पेसिफिक प्रोटीन। दिस हेल्प्स फॉर द आइडेंटिफिकेशन ऑफ न्यू प्रोटीन एज वेल एज आई ऑलरेडी डिस्कस्ड। फर्दर अब हम बात करते हैं लॉस ऑफ फंक्शनल म्यूटेशंस की। तो यहाँ पे देखें कि साइंटिस्ट ने क्या किया कि ड्रोसोफिला में जो फ्रूट कॉमन फ्रूट फ्लाई है उसमें उन्होंने कुछ करेक्टर्स को इनहिबिट करना चाहा, मींस दे वर ट्राइंग टू इनहिबिट द दोज करेक्टर्स इन कॉमन फ्रूट फ्लाई विच आर डेंजरस टू ह्यूमन बींग्स और डेंजरस टू अवर इन्वायरमेंट। तो उसके लिए उन्होंने क्या किया कि ट्रांसपोजेबल पी एलिमेंट, एक पी एलिमेंट सेलेक्ट किया, और उसने क्या उसका काम क्या होता था बेसिकली, वो रिस्पॉन्सिबल था जीन की इनएक्टिवेशन के लिए। तो इन ड्रोसोफिला जीन्स वर एक्चुअली इनएक्टिवेटेड, जब जीन को इनएक्टिवेट किया जाएगा तो जो डिजायर्ड प्रोटीन वो जीन्स बना रहे थे जो ड्रोसोफिला के जीनोम में एग्जिस्ट कर रहे हैं, जब उनको इनहिबिट करेंगे तो वो प्रोटीन्स नहीं बनेंगी। इससे क्या होगा कि ड्रोसोफिला के अंदर हम करेक्टर्स को इनहिबिट कर सकते हैं, सर्टन करेक्टर्स जैसे उसकी हम बॉडी स्ट्रक्चर की बात कर सकते हैं, उसकी जो आइज का कलर है ड्रोसोफिला की उसको उसमें चेंजेस ला सकते हैं बाई इनहिबिटिंग द जीन बाई इंट्रोडक्शन ऑफ सम इनहिबिटेंट्स के जो, या जिनको हम कहते हैं कि टी एस जी भी ट्यूमर सप्रेसर जीन या ग्रोथ सप्रेसर जीन होते हैं, वो इंसर्ट करके हम उसमें ग्रोथ सप्रेस कर सकते हैं। तो इन क्लासिकल जेनेटिक्स देयर वर सर्टन अप्रोचेज मेड टू इनहिबिट और जीन फंक्शन और टू इन्हांस द जीन फंक्शन। दिस इज एक्चुअली द गेन ऑफ फंक्शनल म्यूटेशन एंड लॉस ऑफ फंक्शनल म्यूटेशन इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ क्लासिकल जेनेटिक अप्रोच। के पास में हिस्ट्री में इस तरह से साइंटिस्ट क्या करते थे कि डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स में जीन्स के फंक्शन को स्टडी भी करते थे और फिर जीन्स के फंक्शंस को इनहिबिट भी करते थे, और फिर जो फिनोटिपिक इफेक्ट्स होते थे उनको ऑब्जर्व किया जाता था। जैसे ड्रोसोफिला है, जब उसमें कोई जीन को इनहिबिट किया जाता था तो उसके जो फिनोटिपिक जो ड्रोसोफिला न्यू ड्रोसोफिला प्रोड्यूस होती थी नेक्स्ट जनरेशन में, उसमें जो फिनोटिपिक चेंजेस आती थी लाइक उसकी स्ट्रक्चर में चेंज आती, उसके आइज के कलर में चेंज आती, और उसके इसके अलावा जो दूसरे लाइफ के पैटर्न्स थे उनमें चेंजेस आती थी, तो वो नोट की जाती थी। सो दिस वॉज एक्चुअली अप्रोच मेड इन क्लासिकल जेनेटिक्स जस्ट टू असेस द फंक्शन ऑफ जीन्स एंड इवन जीन्स, और क्लासिकल जेनेटिक अप्रोच ने ही हमें ये एक रोड मैप और ले आउट प्रोवाइड किया फॉर द मॉडर्न जेनेटिक्स टू यूज़ जीन फॉर द थेरापी पर्पज और फॉर अ थेरेप्यूटिक पर्पज, या जीन थेरापी की जो बात हम करते हैं दैट इज एक्चुअली ड्यू टू द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ क्लासिकल जेनेटिक्स एंड द साइंटिस्ट हु मेड द कॉन्ट्रीब्यूशन इन क्लासिकल जेनेटिक्स। So that's all regarding classical genetics in context of gain of function mutation and loss of function mutations. If you have any question, you can post your question in comment box. This was part B of lecture number 5. So in next lecture number 5C, we will discuss the reverse genetics and its application. Stay tuned. Allah Hafiz.